नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल गीत एंड रीत में। आज हम देखने जा रहे हैं कि Lenovo ThinkPad L520 लैपटॉप की हार्ड डिस्क और रैम कैसे निकालें। देखिए यहाँ लिखा है Lenovo ThinkPad L520। इसकी हमें हार्ड डिस्क और रैम निकालनी है। तो सबसे पहले बैटरी को निकालते हैं। इस लॉक को आगे सरका के हमें बैटरी पीछे खींचनी है। देखिए ऐसे और ऐसे। तो इसी तरह से हम बैटरी को निकाल सकते हैं। हमें सारे स्क्रू निकालने होंगे। 1 2 3 4 5 6। देखिए यहाँ से हम हार्ड डिस्क के कवर को निकाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये हार्ड डिस्क है, इसे बस हमें पीछे खींचकर निकालना है। अगर यहाँ कोई हार्ड डिस्क केस हो तो उसे भी निकाल ले। यहाँ दिखाई तो नहीं दे रही, लेकिन अगर हो तो उसे भी निकाल ले। इसी तरह से हम हार्ड डिस्क निकाल सकते हैं। तो चलिए अब रैम निकालते हैं। देखिए ये 4 GB की DDR3 रैम है। आपको बस ये दोनों लॉक को बाहर की तरफ खींचना है और रैम को निकालना है। तो इसी तरह से हम Lenovo ThinkPad L520 लैपटॉप की हार्ड डिस्क और रैम निकाल सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।